मेरी वीडियो शुरू होने जा रही है। वीडियो शुरू होने से पहले आप लोग देखिएगा मेरी आवाज में ये लोग आपसे क्या बातें करना चाहती हैं। जैसे हम बोलते हैं मालिक ओ मालिक, ऐसे ये लोग आपसे बातें करेंगी, आप लोग देखिएगा। मालिक ओ मालिक, अब एक दिन वो एक बहन के यहाँ गए रहन तो एक सूट पहन गए रहन। अब वो सूट हम ना पहन जेबे, अब दूसरी बहन के जेबे तो दूसरा सूट पहन के जेबे। इन लोगों से मना कर दो, ये लोग हमका ज़्यादा चिढ़ावे लगती हैं। उनका समझा दो, नहीं फिर एक झापड़ मारत तो इन समझ में आ जाए। मालिक ओ मालिक, अभी हम मॉल गए रहन तो अपने लिए सैंडल लेके आए। तुम तो लेके आए हो नहीं, तो हम कहें लो हम ही चले जाई। तब फिर यहाँ से हम बैटरी रिक्शा करें, तब गए मॉल गए, तब वहाँ से सैंडल लिहन, तब फिर बैटरी रिक्शा करें, तब तो घर आए हैं। मालिक ओ मालिक, अब हम घर आए हैं तो अब हम जाई खाना बनाई जाए के। कहीं इनसे सबसे तो कोई उम्मीद है नहीं कि लोग खाना बनाई हैं, हम हिन बनाई जाए के। चावल का आटा पिसाए रहन और वही के सोची थे फरा बना डाली और निमोना बना डाली। मटर रखी तनी कड़ी हुई गई है, उसका पीस के तो निमोना बना डाली। तो फरा के साथ में थोड़ी तेज सब्जी होता है तब ही अच्छा लगा था, नहीं फिर चटनी वाला नमक होए हरा तब ही अच्छा लगा था। तो जाए थे वही बनाई। मालिक ओ मालिक, और हम बाजार गए रहा जब होली में तो अपने लिए आर्टिफिशियल झाला लेके आए हैं। खूब बढ़िया झाला है, वही अब हम कल अपनी बहन के यहाँ जब जेबे तो वही पहन के जेबे। मालिक ओ मालिक, तुम्हारे लिए मटरी बना के धरे हैं, तुमका मटरी बहुत पसंद है ना, तो मटरी बना के धरें। ये लोग कहती रहे कि मटरी बना के धर लीन चुप्पे से, हमका नहीं देती हैं। अरे थोड़ा थोड़ा खवा दिए रहन, बाकी धर लिए, नहीं दिन भर तो बकरीन तरह इन लोगों का मुँह चलत है। मालिक ओ मालिक, अब नाश्ते दाना हम लेके आए रहन होली में हन, तुमसे बताएं नहीं नाश्तेदानी। लोग कहीं तुमसे कहीं हम सुनी तरह है कि हम लेके आए न, हम लेके आए खूब बढ़िया नया लाइन और सौंफ वो इलायची और लौंग वो सब रखे वाला जो उनको होता नहीं है, वह हम सब लेके आए हैं। ये लोग कोनो नहीं लाई, ये सब घूम घूम के अपने लिए कपड़ा सब खरीद के लेके चली आई हैं, और ये सब सामान सब हम लेके आए। मालिक ओ मालिक, हम खूब बढ़िया से सूट अमीनाबाद में देख के आए रहन। अब होली निपट जाए तो उनका हमका लाए दियो। दुपट्टा में खूब गोटा लगा, खूब बढ़िया झालर जैसी लटक रही रहे, मोती लटक रही रहे, वही हमका सूट लाए दियो। और सूट में भी मोती लटक रही रहे, वो ट्रेंडिंग पर सूट आवा है तो उनका हमका लाए दियो। मालिक ओ मालिक, तनु शिबू कहती ट्रेंडिंग वाला सूट पहनी है बढ़िया है। मालिक ओ मालिक, होली जिस दिन जलाई गई रहा है वो दिन हम बल्ला लेके गए रहन, गेहूँ बाली लेके गए रहन, गन्ना लेके गए रहन, सब वहाँ भूंजे रहन ले जाएगी। ये लोग गई हमका नहीं बताएं, तब पीछे पीछे हम भाग चले गए। मालिक ओ मालिक, आज हम चौराहे गए रहन तो हम सोचें कि लाओ रस मलाई मिल जाए तो खाए आई जाए के, लेकिन सारी दुकानें बंद पड़ी हैं, सब दुकान बंद पड़ी। होली के बाद से सब दुकानें बंद हुई गई इधर की, अब 2-4 दिन के बाद खुली हैं। मालिक ओ मालिक, एक दुकान खुली रहे तो वहाँ से फ्रूटी लेके पी लिए रहन। हम ये लोग जाती हैं तब खा लेती हैं, नहीं बताती हैं, तो हम कहें लो हम चुप्पे चुप्पे अपन खाए पी अपनी तंदुरुस्ती बनाई, और इन्वर्टी पावर हमरे कम हो जा रहा है। मालिक ओ मालिक, इतना काम ये लोग करौती हैं कि हमरे इतनी कमजोरी आ गई, और हम कहें ग्लूकोन डी रखिए तो घोर के हमका दे दो पी लई, तो कहें कि ना मिली है, ये हम अपने लिए लाए हम तुमका नहीं दे चाहे जो कुछ। मालिक ओ मालिक, हमारी आईब्रो देखो कैसी लग रही हैं, हम पार्लर में गए रहन बनवाए आन, इनके सबके साथ नहीं गए रहन। ये लोग जाती हैं तो फिर हमारे गड़बड़े करती हैं कुछ ना कुछ, तो हम अकेले जाग बनवाए रहन। मालिक ओ मालिक, अब मेला जब हमका लेके चलो, जब झूला झुलाओ तो हमका 1000 रुपया दे दियो, हमो खरीदारी करबे। ये सब जनी तो खरीद ले हैं, हमो को कुछ खरीदारी करे है तो हमका पैसा अलग से पकड़ाए दियो। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। बाय बाय।